हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। अन्नपूर्णा मंजू की रसोई में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही पुराना नुस्खा लेकर आई हूँ जो अक्सर हमारी दादी नानी सर्दियों में बनाती थी। इससे हमारी सर्दी खांसी नज़ला सभी दूर होते थे। आइए देखते हैं इसकी रेसिपी, हमने इसको कैसे बनाया है। इसके लिए हमने यहाँ 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर लिया है। अच्छा, हमने यहाँ लहसुन की कली ली है, 100 ग्राम अदरक और 60 ग्राम हमने यहाँ धागा मिश्री ली है। 1 लीटर हमने यहाँ दूध लिया है। गैस पर कढ़ाई को रखेंगे, उसमें हम ये दूध डालेंगे और दूध को हम यहाँ अच्छी तरह से उबलने देंगे। बीच बीच में हम इसको चलाते रहेंगे। जब तक दूध उबल रहा है तब तक हम यहाँ अदरक और लहसुन का ये पेस्ट तैयार कर लेंगे। अदरक को हमने यहाँ अच्छी तरह से धो लिया है और छील भी लिया है। उसको टुकड़ों में काट लेंगे। सर्दियों में अदरक खाना अच्छा होता है, इससे हमारी इम्यूनिटी बढ़ती है। अभी लहसुन डालकर हम इसका एक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, अदरक और लहसुन का हम ये पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हमने जो मिश्री ली थी इसको एक कपड़े पर रखकर हम इस तरह से फोड़ लेंगे। आप चाहे तो इसको इमामदस्ते में भी पीस सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से हमने इसके यहाँ छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। दूध में भी हमारे उबाल आ चुका है और उबल कर ये आधा रह चुका है। अब हमने इसमें ये पेस्ट डाल देंगे। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। जार में जो थोड़ा अदरक का पेस्ट लगा हुआ था इसमें पानी डालकर हम इसमें मिला देंगे और अब हम इसको अच्छी तरह से पकने देंगे। हमारी दादी नानी पहले समय में इसी तरह से सर्दियों को भगाने का इस तरह से नुस्खा तैयार करती थी। ये देखिए, अदरक लहसुन का पेस्ट और दूध अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम इसमें ये मिश्री डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें यहाँ काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और इस तरह का हम ये अदरक लहसुन और दूध का एक हलवा सा तैयार कर लेंगे। आप भी सर्दियों में इस तरह से ये हलवा बनाकर देखिए। बस 1 चम्मच सोने से पहले रात को लीजिए, आपके सर्दी खांसी जुकाम और पुराने से पुराना नज़ला इससे दूर हो जाएगा। इसे लेने के बाद आपको कुछ नहीं लेना है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।